पीपल्स पार्टी को एक बहुत बड़े खौफनाक सैलाब का सामना करना पड़ा सिंध में। बहुत पैसा आया, लोग कहते हैं वो पैसा खुर्द बुर्द हो गया। आप क्या कहते हैं? देखिए, पीपल्स पार्टी बेचारी ये इतनी काबिल रहम है कि ये जो कुछ मर्जी करती रहे। एक ख़ास तबका है जिसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देता हूँ। इफ्तिखार साहब देखें, आज आप पाकिस्तान में किसी से जुल्फ़िकार अली भुट्टो का पूछे ना तो वो कहेगा क्या बात है, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से तो बड़ा लीडर ही कोई नहीं था। और जब वो ज़िंदा थे तो एक बहुत बड़ा तबका ये कहता था कि ये तो सोशलिस्ट है, ये तो मुल्क दुश्मन है, ये तो फलाना है।